हेलो मेडिकोज। तो कैसे हैं आप सब। चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस समय होने वाले सर्दी जुकाम खांसी तथा बुखार में उपयोग किए जाने वाला सबसे कारगर मेडिसिन सॉल्विन कोल्ड के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। सॉल्विन कोल्ड, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ एक कोल्ड की मेडिसिन है। यह मेडिसिन सर्दियों के दिनों में होने वाली सर्दी जुकाम खांसी तथा बुखार में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। बात करें इसके कॉम्पोजिशन के बारे में तो इसके अंतर्गत आपका पैरासीटामॉल 500 mg होता है और साथ ही साथ आपका फेनिलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg होता है और साथ में क्लोरफेनिरामाइन मैलेट 2 mg होता है। बात करेंगे इस मेडिसिन के डोजेस के बारे में तो एडल्ट में यह मेडिसिन बीडी अर्थात दिन में 2 बार तथा टीडीएस अर्थात दिन में 3 बार भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। बात करें इस मेडिसिन के साइड इफेक्ट के बारे में तो इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है, जिसके अंतर्गत आपका स्टमक अपसेट, नोजिया और साथ ही साथ आपको ड्राई माउथ भी हो सकता है। तो चलिए इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में।